हेलो फ्रेंड बहुत बड़ा आज ब्लॉग रे आपको स्वागत जनाऊँ आपने किपरि अच्छा आशा करे आपने सुस्थ थे। तेज आज मो भिडियो बहुत दिन पर आरंभ कर कहीं ठंडा काश एमती लगी रही केमती भल है मुझे बुझीपार नी एमती भितर मुझे भल है। तो आज मु सुस्थ किपरि है जाना पाइले भिडियोटी को लास्ट पर्यटन देखिए। तेज एवं समय है 4टा अधे तो आप भ्यूटा देखिए केमती पूरा अंधार है जेहेतु करेन्ट ना पूर्व आकाश आड़े देखो केते बढ़िया देखा आ मेघ गुड़ा पूरा नाली नाली कि बहुत बढ़िया अच्छे। आ चलन जीवा जल्दी जल्दी बर्तमान मुझे पहुँचली घाई पाखे आ भ्यूटा देखो आज बढ़िया देखा कहीं देखो पूरा मेघटा एत सुंदर नाली नाली है बढ़िया देखा आ मत तो जीवाक अच्छी बहुत दूर को आसेपट को भी देखु जेहेतु एपट को तो एत जना पड़नी कहीं सेपट सूर्य उदय हम से केते बढ़िया देखा आ नाली मेघटा एत सुंदर देखा मुझे भाभी नी केते बढ़िया देखा आपर कोयलीर कुहू कुहू रड़ी शुणा केते बढ़िया लगुच। तो चलतु मु जाए जल्दी जल्दी आ बुआंगे तो केतलू पड़ेला आहरी मत जावाक अच्छी आहरी बहुत दूर को आने तो केते दूर पहुँची जाइए आ चलतु जीवा जल्दी जल्दी एबे समय है 5:15 आ सूर्य उदय होगा भी समय है से देखु आकाशटा सेपटू केते लाइटिंग होगी देखा मत तो जावाक अच्छी बहुत दूर को ए पर्यंत से टोटाल देखा जाऊना। सूर्य उदय पूर्व ये जो बढ़िया आलुटा देखा केते बढ़िया तो आप देखुची देखु केते सुंदर देखा आ चलतु मु तो आपको कही समस्त आगू पड़ेला मु रही जाइए पछरे। तो चलतु जल्दी जल्दी जीवा एवं पहुँच जाइए जंगल भीतर। तो देखु गछ गुड़ा देखले आप निश्चय जापारे पूरा घंच जंगल भितर आ सूर्य उदय भी है जेहेतु मु जंगल भीतर रही से किसी जना पड़नी। तो आपण कही ठंडा काश हेले कौन करेंगे प्रथम झाड़ बाहर बेला किसी कम करूँ। तो से मु पलि आसी आज जंगल को आ पूरा देखु मत देखले जना पड़ी पूरा देह सारा पूरा झाड़ बाहर आउ बढ़िया हल्का भी लगे। आ चलतु मु आ जंगल को तो आसी आ कौन पे आसी आप देखिए नेक्स्ट वीडियो रे आउ से वीडियो देखा जाए देखु किंतु ठंडा काश किपर छाड़ा जानापी हेले वीडियोटी लास्ट पर्यटन देखिए। तेरे मुझे रखुची आप देखिए सूर्योदयर भ्यूटा जदि पारुची आप देखिए सूर्यर प्रथम किरण पड़ी देखु पूरा बढ़िया देखा। तो ये देखिए गछ आढ़ुआल तथापि बढ़िया देखा आपण देखिए देखिले तो सूर्य उदय होगी केते ऊपर पड़ेला बहुत बढ़िया देखा आ मु जंगल भितर पड़े आसी। तो बहुत बढ़िया भी लगला मत आज आपण तो देखिले आ मोटी नानी की देखिले आमर दम को देखिले आ बो आहरी कौटी अच्छी मो बो को आहरी देखा पाइनी आ देखा कि सहित देखा हो कि नहीं। तो चलतु आगू जावा पूरा घंच जंगल भितर आउ तो आप देखिए ये भ्यूटा बहुत बढ़िया देखा बर्तमान मुझे पूरा जंगल भितर आप निश्चय देखिपे पूरा आठू भ्यूटा बढ़िया देखा आए समय है 6टा सूर्य तो उदय हो सारे किंतु आउ पूरा मेघ भितर घोड़े सारे सूर्य आलोक आप देखिपारे मो गाँटा सेपट रही आसेपट रही मुनिया ढीह बहुत बढ़िया देखा आउ सूर्य तो पूरा मेघ को घोड़े की रखी सूर्य आलोक जदि पड़ता आप देखिपारे से अच्छी मो गाँ आउ सेपट को अच्छी आमर मुनिया ढीह। तो देखु देखा बढ़िया लगुच आउ सूर्य आलोक तो देखा तथापि भ्यूटा देखु केते मस्त लगुच
ଆପଣ ଭାବୁଥିବେ ଗାଁ ଲାଇଫ୍ଟା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ବୋଲି ଭାବୁଥିବେ, କିନ୍ତୁ ଗାଁ ଲାଇଫ୍ଟା କେତେ କଷ୍ଟ ଆପଣମାନେ ଗାଁରେ ରହିଲେ ହିଁ ଜାଣିବେ। ଆଉ କିନ୍ତୁ ଜୀବନଟା ଏମିତି ସଂଘର୍ଷ ରହିଲେ ହିଁ ମଜା ଲାଗେ। ଆଉ ଏମିତି ସାଧା ସିଧା ଜୀବନଟା ଏତେ ଭଲ ଲାଗେ। ଆଉ ଚାଲନ୍ତୁ ମୁଁ ଏବେ ଗାଁକୁ ଫେରୁଛି। ଆଉ ଦେଖନ୍ତୁ ପୁରା ପାହାଡ଼ ଉପରକୁ ଚଢ଼ିବାକୁ ପଡ଼ୁଛି। ଆପଣ ଭାବୁଥିବେ ଗାଁ ଲାଇଫ୍ଟା ପୁରା ଖୁସି ଥିବ, କିନ୍ତୁ ଗାଁ ଲାଇଫ୍ଟା ବହୁତ ସଂଘର୍ଷ ପାଇଁ ଲୋକମାନେ ବଞ୍ଚିବା ପାଇଁ ବହୁତ ଗୁଡ଼ାଏ କାମ କରୁଛନ୍ତି। ଆଉ ଜୀବନଟା ତ ସଂଘର୍ଷ ନଥିଲେ, ପ୍ରଭୁ ସଂଘର୍ଷ ନଥିଲେ ଜୀବନଟା ଏତେ ଭଲ ମଧ୍ୟ ଲାଗିବନି। ତ ଚାଲନ୍ତୁ ମୁଁ ଏବେ ଘରକୁ ଫେରୁଛି। କେମିତି ଜାଗାକୁ ପଳେଇ ଆସିଛି ଆପଣ ଜାଣିପାରୁଥିବେ। ଯିବା ପ୍ରଭୁ, ମୁଁ ଏଇଠି ଭିଡ଼ିଓଟା ରଖୁଛି। ଆପଣଙ୍କ ଘରୁ ପହଞ୍ଚିଲେ ଦେଖିବେ। ଆଉ ଗୋଟେ ଲୋକମାନେ ଭୁଲ କାମ କ'ଣ କରିଛନ୍ତି, ଏମିତି ଝାଳରେ ଆସିଲେ କ୍ଷଣି ପାଣି ପିଇବେ ତ ଜ୍ୱର ଥଣ୍ଡା କାଶ ନିଶ୍ଚୟ ଲାଗିବ ହେବ। ତ ସେଥିପାଇଁ ଏମିତି ଥଣ୍ଡାରେ ଆସିବେ। ହଉ ଦମ ମୁଁ ଯିବିରେ ଯାଇକି ପଳେଇବା। ଚାଲନ୍ତୁ ଯିବା। ଏପଟେ ଦେଖନ୍ତୁ ମୋଟି ନାନୀ ତଳେ ସେ ଗୋଟା କରିଛି, ଆଉ ମୁଁ ତ କେତେ ଉପରେ ରହିଛି ଆପଣ ଦେଖିଲେ ଜାଣିପାରୁଥିବେ। ପୁରା ସେ ଛୋଟ ଦେଖାହେଉଛି। ଆଉ ଏପଟକୁ ଦେଖନ୍ତୁ ଦମ ମଧ୍ୟ ଆସିଲାଣି। କାଠକୁ ଯାଉଛୁ ନା? ଆଉ ହଁ ହଁ ତମେ ହେଲେ ବଗଡ଼ କୋଉଠି ଯାଉଛ କି? ହଁ ଧନ୍ୟବାଦ ଏମିତି ଷ୍ଟ୍ରଙ୍ଗ ଲେଡି ମୋଟି ସିନା ନାଁଟାକୁ ପୁରା ଷ୍ଟ୍ରଙ୍ଗ ଲେଡି ଏମିତି ଦେଖିବାର ଅଛି। ଯିବ କି ଏବେ 7ଟା ହେଲାଣି, ମୁଁ ଯାଉଛି ହେଲା। ତମର ଇଚ୍ଛା ରହିବ ବୋଲି ରୁହ, ମୁଁ ଗଲି। ବାଇ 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 କରନୁ। ହଉ ଚାଲ କହୁଛି। ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିବା ଲାଷ୍ଟ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଜାରି ରଖନ୍ତୁ, ତାପରେ ଆପଣ ଜାଣିପାରିବେ ଭିଡ଼ିଓଟିରେ କ'ଣ ଅଛି। ଆଉ ଆପଣ ତ କହିଛି ଆଜି ଯେଉଁ ଥଣ୍ଡା କାଶ ଏମିତି ଲାଗି ରହିଲେ କ'ଣ କରିବେ, ତା'ର ଉପଚାରଟା ବତେଇବି। ସେଥିପାଇଁ ଭିଡ଼ିଓଟାକୁ ଲାଷ୍ଟ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଦେଖିବେ। ତ ଚାଲନ୍ତୁ ଯିବା ଜଲ୍ଦି। ଏବେ ଆମ୍ବ ପାଚିଲା ଦିନ, ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଗାଈମାନେ ମଧ୍ୟ ମସ୍ତରେ ଆମ୍ବ ଖାଉଛନ୍ତି। ତ ଚାଲନ୍ତୁ ମୁଁ ବି ଯାଏ ଜଲ୍ଦି। ଆଜି ଆକାଶଟା ପୁରା ସଫା ହେଇକି ବଢ଼ିଆ ଦେଖାହେଉଛି। ଆକାଶଟା ପୁରା ନୀଳ ପୁରା ନୀଳ ଧଳା ମେଘ ହେଇକି ବଢ଼ିଆ ଦେଖାହେଉଛି। ଆପଣମାନେ ଭିୟୁଟା ଦେଖିବେ। ଆକାଶଟା ମଧ୍ୟ ଦେଖନ୍ତୁ ଏବେ ପୁରା ସଫା ଦେଖାହେଉଛି। ବଢ଼ିଆ ଆଜି ଆକାଶଟା ପୁରା ନୀଳ ହେଇକି ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛି। ଆଉ ଦେଖିଲେ ତ କେତେ ବଢ଼ିଆ ଦେଖାହେଉଛି। ଆଉ ଚାଲନ୍ତୁ ଯିବା ଜଲ୍ଦି। ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଁ ପହଞ୍ଚିଗଲି ଘରେ। ଆଉ 10 ମିନିଟ୍ ବସିଲି, ଝାଳ ପୁରା ଶୁଖିଲା। ଆଉ ଏବେ ଗାଧୋଇବା, କାହିଁକିନା ଆଉ ଝାଳ ରହିବା ଭିତରେ ଯଦି ଆପଣମାନେ ଗାଧୋଇବେ କି ଥଣ୍ଡା ପାଣି ପିଇବେ ତ ଥଣ୍ଡା ଛାଡ଼ିବା ପରିବର୍ତ୍ତେ ଥଣ୍ଡା ଆହୁରି ବଢ଼ିବ। ତ ଚାଲନ୍ତୁ ମୁଁ ଏବେ ଗାଧୋଇଯାଏ। ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଁ ଗାଧୋଇ ସାରିଲିଣି। ତା ଭିତରେ ବୋଉ ମଧ୍ୟ ରୋଷେଇ ମଧ୍ୟ ଆରମ୍ଭ କରିସାରିଲାଣି। ଚାଲନ୍ତୁ ବୋଉ କ'ଣ ରୋଷେଇ କରିଛି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖେଇବି। କମ୍ୟୁନିକେସନ୍ ଆମ ବୋଉ କ'ଣ କହିଲେ ଆପଣମାନେ ବୁଝିଲେ କି? ମୁଁ ତ ବୁଝିପାରିଲିନି। ଆଉ ସେ କ'ଣ କମ୍ୟୁନିକେସନ୍ କହୁଛି। ଆଉ ବୋଉ ତ ଏବେ ଶାଗ ସବୁ ଧୋଇ ଦେଲା। ଆଉ ଏବେ ଶାଗ ବସେଇବା, ତ ଦେଖିବା। ଆଉ ଆଜି ଆମର
मुनिया शागटी हेब। मुनिया शाग को दिन में जदि आपने 3 ରୁ 5 दिन भितर लगातार खाइबे तो कफर समस्या टोटाल रही। आ बो हे प्याज मरचटा को भाजी दूची समान हो पियाज मरच को भाजा तो आप देखिले ए बहुत मुनिया शागटा पकई नौची आटा पकईकि भल भाव से भाजीदेव आ भाजला पर मुझे जल्दी जल्दी खाइबी। आबे देखो खाइबा तो रेडी होगा आ स्वादिष्ट खाइबार मजा उठेबा। क्षीर बजार खाइबा तो बढ़िया थिला। आज तो आप देखली शाग होता अमृतभंडा होता भात होता डाली होगा। चलतु आज जी पर्यटन मु भिडियोटा करटा को एडिटिंग कर दिए। एबे समय है 4टा तो देखो मेघ पूरा घोड़े सारा आ वर्षा हे तो आज आपको कही ठंडा काश आपने कौन करेंगे मत तो ठंडा काश होता मो भल हो जाए किपरि होती तो आपन कहूँ प्रथम हूँ भारीवाला काम करेंगे जमी देहटा हिट रपर गरम पानी पीबे गरम गरम खाइबा करेंगे। आउे थर्ड हूँ आम जो आज आमर रेसिपीटा थिला शाग भजा निहाती करी खाइबे 3 दिन लगातार करी खातु मुनिया शाग जदि आपण घरे नाही मुनिया शाग बदल जेकोसी शाग लगातार खातु तो आप देखिए ठंडा काश एगुड़ा छू मंतर हो। तो आशा करे आज वीडियोटी आप निश्चय भल लगे लाइक शेयर और सब्सक्राइब करेंगे। आज भी पुणी देखा नेक्स्ट वीडियो रे सुस्थ रहतु मस्त रहतु निज कार्य व्यस्त रहतु।